हेलो डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट इम्पोर्टेंट टर्म्स रिलेटेड टू मिरर्स। इन अदर वर्ड्स वी कैन से टर्मिनोलॉजी यूज्ड फॉर स्फेरिकल मिरर्स, शब्दावली। What are terminology used for spherical mirrors? There are many names. For example, pole. What is pole? Aperture. What is aperture? सेंटर ऑफ कर्वेचर, प्रिंसिपल एक्सिस एंड रेडियस ऑफ कर्वेचर। व्हाट इज पोल? द सेंटर ऑफ द रिफ्लेक्टिंग सरफेस ऑफ ए स्फेरिकल मिरर इज ए पॉइंट called the pole. Here is a concave mirror and convex mirror. This is a aperture M1, M2. The aperture of a spherical mirror, a concave mirror, and point F is focus of a concave mirror and C is the center of curvature. Here this is line, perpendicular line for pole is called principal axis. P is a pole of a spherical mirror. This is a convex mirror. Same pole, aperture, principal axis, center of curvature, focal length. We study about pole here. The center of the reflecting surface of a spherical mirror is a point called the pole. Here, this is a pole. And center of curvature, the reflecting surface of a spherical mirror forms a part of a sphere. This sphere has a center. Sphere has a center. This point is called the center of curvature. Point is called the center of curvature. And other principle of axis. Principle axis. What is principle axis? A straight line passing through the pole and center of curvature. Principal axis, a straight line passing through a pole and center of curvature. This straight line is known as principal axis. And then next, principal focus. The point on the principal axis at which light rays to the principal axis after reflection
from the mirror. This is the parallel. Parallel. Rays parallel to the principal axis after reflection from the mirror actually meet or appear to come from is called principal focus. Actually meet in concave mirror and appear to come in convex mirror. This called focus and aperture. What is aperture? This is a radius. This is a spherical mirror. M1, M2 is called aperture and focal length. The distance between focus and principal and pole is called focal length. Focal length, pole, distance between pole and focus is called focal length. And on the other hand, radius of curvature. What is radius of curvature? Distance between pole and center of curvature is known as radius of curvature. Important terms related to mirrors. यानी कि गोली दर्पण से संबंधित शब्दावली हम यहाँ पर स्टडी कर रहे हैं. गोली दर्पण से संबंधित शब्दावली जो शब्दों का प्रयोग होता है उनके बारे में हम यहाँ पर सीख रहे हैं. तो सबसे पहला है पोल. इसको हम कहते हैं ध्रुव. ध्रुव क्या है? किसी भी गोली दर्पण का जो परावर्तक तल है उसका जो मध्य भाग जो है वो कहलाता है ध्रुव. यहाँ पर P इज अ जो ध्रुव गोली दर्पण का या तल दर्पण का जो ध्रुव है जो मध्य बिंदु है वो है ध्रुव. इसको हम डिनोट करते हैं P से. ये कहलाएगा किसी भी गोली दर्पण का ध्रुव. उसको P से इसे हम निरूपित करते हैं. उसके बाद आता है अपर्चर. अपर्चर क्या है? जो गोली दर्पण होता है उसका जो व्यास है वो कहलाता है अपर्चर. यानी कि M1, M2 ये क्या है? ये गोली दर्पण का व्यास है. ये कहलाएगा अपर्चर. यहाँ पर इस तरह से फोकल लेंथ इनकी फोकस दूरी क्या है? वो ध्रुव और फोकस के बीच की जो दूरी है वो कहलाती है फोकस दूरी. इन टर्म्स का बहुत अधिक इस्तेमाल होता है जब आप ऑप्टिक्स पढ़ते हैं तो इसमें इन शब्दों का बहुत प्रयोग होता है. जैसे ध्रुव क्या है, वक्रता त्रिज्या क्या है, वक्रता केंद्र क्या है, फोकस दूरी क्या है, मुख्य अक्ष क्या है, मुख्य फोकस क्या है, ये इनका इस्तेमाल बहुत होता है. इसलिए इनके ये वर्ड ऐसे हैं जो आपको सीखना ज़रूरी है. ऑप्टिक्स अगर आप पढ़ने जा रहे हैं तो इन शब्दों का के बारे में आपको ज्ञान होना चाहिए. तो हम कहाँ पर थे? अपर्चर यानी कि उसके बाद है फोकल लेंथ, फोकस दूरी. फोकस दूरी ये कहलाती है जो ध्रुव और फोकस के बीच की दूरी, फोकस दूरी कहलाती है. और वक्रता केंद्र क्या है? वक्रता केंद्र जो
दर्पण के मुख्य जो रेखा है उसके जो है उस पर वो कहलाती है सेंटर ऑफ कर्वेचर या वक्रता केंद्र। और ये जो गोली दर्पण के मध्य बिंदु के बीच जो रेखा जाती है उस पर ही ये पड़ती है। इसी तरह से फोकस, फोकस के बारे में इसमें दो तरह के दर्पण हैं, एक अवतल दर्पण कॉनकेव मिरर, दूसरा उत्तल दर्पण कन्वेक्स मिरर। अवतल दर्पण पर क्या होता है, जो परावर्तक तल है गोली दर्पण का, परावर्तक तल पर कोई प्रकाश की किरण पड़ती है तो वो परावर्तन के पश्चात किसी बिंदु पर वास्तविक रूप से मिलती दिखाई पड़ती हैं, वो कहलाता है फोकस, प्रिंसिपल फोकस कहलाता है। और ये किसमें होता है, कॉनकेव मिरर यानी कि अवतल दर्पण में वास्तविक रूप में मिलती दिखाई पड़ती हैं। और इसका अपोजिट कन्वेक्स मिरर यानी कि उत्तल दर्पण में जब प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात किसी बिंदु पर आभासी यानी कि मिलती हुई प्रतीत होती हैं तो वो बिंदु मुख्य फोकस कहलाता है, वहाँ वो कहलाएगा उत्तर दर्पण का मुख्य फोकस, जहाँ पर मिलती हुई प्रतीत होती हैं और वास्तविक रूप में मिलती हुई मालूम होती हैं उस वो होते हैं अवतल दर्पण में यानी कि कॉनकेव मिरर। इसके बाद मुख्य अक्ष क्या है, ये ध्रुव के जो गोली दर्पण है उसके मध्य बिंदु के ध्रुव से एक लंबवत एक रेखा जाती हुई मालूम होती है, वो कहलाती है मुख्य अक्ष, प्रिंसिपल एक्सिस कहलाती है। ये पोल ध्रुव क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी कि वक्रता केंद्र क्या है, ये स्फेरिकल मिरर में दिस स्फीयर हैज ए सेंटर, दिस पॉइंट इज कॉल्ड द सेंटर ऑफ कर्वेचर, इज द सेंटर ऑफ कर्वेचर। एंड प्रिंसिपल एक्सिस मुख्य अक्ष, प्रिंसिपल फोकस मुख्य फोकस, फोकल लेंथ फोकस दूरी, अपर्चर। ये इस टॉपिक में आपको ये चीज़ें सीखनी ज़रूरी हैं कि जब आप आगे दर्पण गोली दर्पण पे कुछ इस पर न्यूमेरिकल वगैरह आएंगे तो आप उसके ऊपर ये शब्दों का प्रयोग होगा कि शब्दावली इसके बारे में बताए, मालूम होना चाहिए कि ध्रुव क्या है, वक्रता केंद्र क्या है, वक्रता त्रिज्या क्या है। अब अभी मैंने बताया वक्रता त्रिज्या क्या है, जो ध्रुव है और वक्रता केंद्र इसकी जो बीच की दूरी है वो कहलाती है वक्रता त्रिज्या। और ये इसे हम डिनोट करते हैं कैपिटल आर से, वक्रता त्रिज्या को कैपिटल आर से डिनोट करते हैं। और अगर हम फोकस दूरी निकालना चाहें तो क्या लिखेंगे, फोकस दूरी बराबर वक्रता त्रिज्या बटे दो, यानी कि f अगर हमें निकालना है f इज इक्वल टू वक्रता त्रिज्या इन r अपॉन 2। ये फोकस दूरी से निकल आएगी। थैंक यू।